कोयल की घन की तीन त्रारा। अरे देखो कौन आया, डाकिया कबूतर आया। मछली रानी तैर रही थी, मस्ती में वो घूम रही थी। तभी कबूतर साइकिल पे आया, बंदर की शादी का न्योता लाया। बोला मछली रानी तैयार हो जाओ, जल्दी से तुम प्लेन में आओ। चलो चलो शादी में चलो। मछली बैठी प्लेन के अंदर, उड़ने लगी वो सात समंदर पर। हवा में उसकी सूख गई जान, भूलने लगी सांस हुई परेशान। बचाओ बचाओ, तभी